वृंदावन की हवा गुलाबी, नीले और पीले रंगों से सजी हुई थी। पूरा नगर होली के उल्लास में डूबा हुआ था। मंदिर प्रांगण में फूलों और गुलाल की खुशबू फैली हुई थी। ढोल की थाप और हंसी ठिठोली से पूरा वातावरण गुंजायमान था। ऐसा लग रहा था मानो समय ठहर गया हो और प्रेम हर रंग में घुलकर बिखर रहा हो। अरुण, एक युवा जो सफेद धोती कुर्ता पहने हुए था, अपने दोस्तों के साथ खड़ा था। उसके हाथ गुलाबी गुलाल से भरे हुए थे और माथे पर तिलक चमक रहा था। उसके चेहरे पर एक शरारती मुस्कान थी और उसकी आंखें भीड़ में किसी खास को खोज रही थीं। और तभी वह आई। राधिका, जो एक चमकदार नारंगी लहंगे में सजी थी, मंदिर के द्वार से अंदर आई। हवा में लहराते उसके खुले बाल और उसकी आंखों की चमक उसे और भी मोहक बना रही थी। वह हल्के कदमों से रंगों से भरे इस माहौल को निहार रही थी। तभी गुलाबी रंग का एक बादल उसके चारों ओर फैल गया। चौंक कर वह रुकी और पलटी तो सामने अरुण खड़ा था। उसके हाथ अब भी गुलाल से रंगे हुए थे। उसकी आंखों में वही पुरानी शरारत थी और होठों पर मुस्कान। राधिका ने अपने गाल से गुलाल झाड़ते हुए आंखें तरेरी। अरुण, उसने नाराजगी दिखाने की कोशिश की, लेकिन उसकी मुस्कान उसे धोखा दे गई। अरुण ने हंसते हुए कहा, "ये होली है राधिका, तुम्हें बिना रंग लगाए कैसे जाने देता?" राधिका ने एक कदम आगे बढ़ाया और आंखों में चमक लिए बोली, "अच्छा, तो अब देखते हैं तुम्हें कितने रंगों से सराबोर किया जा सकता है।" वह बस अरुण के गालों पर रंग लगाने ही वाली थी कि मंदिर प्रांगण में पुजारी की आवाज गूंजी, "सभी लोग एकत्र हों, फूलों की होली का समय आ गया है।" भीड़ ने उत्साह से जयकारा लगाया और देखते ही देखते मंदिर के द्वार से फूलों की बारिश शुरू हो गई। गुलाब, गेंदा और चमेली के फूल आसमान से झरने लगे। पूरा वातावरण सुगंधित हो उठा। अरुण और राधिका एक दूसरे के सामने खड़े रहे, जैसे समय ठहर गया हो। सूर्य की सुनहरी किरणें उड़ते फूलों के बीच से छनकर उन पर पड़ रही थी। हवा में फूलों की मीठी महक थी और यह दृश्य किसी स्वप्न से कम नहीं लग रहा था। अरुण ने हाथ बढ़ाकर राधिका के बालों में अटका एक फूल धीरे से निकाला और उसे उसके कान के पीछे लगा दिया। उसके रंगों से सजे गालों को हल्के से छूते हुए बोला, "तुम बहुत सुंदर लग रही हो।" राधिका की सांसें कुछ पल के लिए थम सी गईं। उसके दिल की धड़कन मंदिर में बज रहे संगीत की ताल से मिल गई थी। फिर एक शरारती मुस्कान के साथ उसने भी अरुण के चेहरे पर लाल गुलाल मल दिया। अब बराबरी हो गई, उसने धीमे से कहा। अरुण मुस्कुराया। उसकी उंगलियां राधिका की हथेलियों में उलझ गईं। "नहीं राधिका, अब हम एक हो गए हैं।" संगीत, हंसी और फूलों की वर्षा के बीच वे दोनों रंगों से सराबोर हो गए। वृंदावन की पावन भूमि पर जहां कभी राधा और कृष्ण ने होली खेली थी, वहीं आज अरुण और राधिका के प्रेम की कहानी भी रंगों में घुलकर अमर हो गई।